अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ सनामून। आज मैं बात करने जा रही हूँ हेयर एक्स एडवांस्ड केयर अल्टीमेट रिपेयर नोरिशिंग शैम्पू फॉर डैमेज्ड हेयर। बालों के साथ मसाइल का मुकम्मल हल। नंबर 1 खुश्क होना, नंबर 2 टूटना, नंबर 3 दो मुंह होना, नंबर 4 कमज़ोर होना, नंबर 5 उलझे होना, नंबर 6 बेरौनक होना, नंबर 7 रूखे और बेजान होना। अब बात करते हैं हम हेयर एक्स शैम्पू की। शैम्पू का काम बालों की क्लींजिंग करके अच्छे से सफाई करना है। शैम्पू सिर्फ बालों की जड़ों में लगाया जाता है। अब बात करते हैं हम कंडीशनर की। हेयर एक्स शैम्पू कंडीशनर सिर्फ बालों की सफाई करता है। बालों की असल खुराक कंडीशनर है। कंडीशनर जड़ों के अलावा बाकी तमाम बालों पर लगाया जाता है। बालों को नरम, मुलायम और मजबूत बनाता है। बालों के तमाम मसाइल को हल करता है। अब बात करते हैं हम सीरम की। अगर आपके बाल दो मुए हैं, इनकी ग्रोथ नहीं हो रही, तो ये सीरम बेहतरीन हल है। ये बालों को सीधा, सिल्की और स्ट्रेट बनाता है और बालों को लंबा करता है। अब बारी है मास्क की। अगर आप अपने बालों की एक्स्ट्रा केयर करना चाहते हैं तो हेयर मास्क अपनी हेयर केयर रूटीन में शामिल करें। आपके बालों के लिए प्रोटीन और केराटिन ट्रीटमेंट फार्म करेगा। शुक्रिया।